एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। ये है तन्वी, ये आनंदिता और आज हम जा रहे हैं धर्मशाला है और तन्वी। तो अभी हम वैसे ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट करके फिर मिलते हैं। आनंदिता ब्रेकफास्ट खाते हुए क्या खा रहे हैं ब्रेकफास्ट में? पराठा। सैटरडे का पराठा बहुत टेस्टी होता है। You don't have to miss it. Oh, seriously? Indeed, serious. I don't know about other messes. Oh. A few moments later. आप खाना क्यों नहीं खा रहे? मैं दुखी हूँ क्योंकि तुम लोग मुझे छोड़कर जा रहे हो। I want you to enjoy fullest, but I am sad. We want you to come with us. कितना ऐसा लग रहा है परेशान हो Guys, मैं बोल रही हूँ, ऑडियंस को आवाज़ नहीं आएगी। गाइस, हमें 1 घंटा हो गया वेट करते करते। आपको भी? पर आप तो जा ही नहीं रहे। सोच रही हूँ कि कब तक ये निकलेंगे। जल्दी से दफा हो जाएगा ना, ऐसे बोल रहा है ना। यही चाहते हैं एनी। तू भी कुछ बोल रही? गाइस, हमें जल्दी जल्दी भीड़ना जाते हैं यहाँ से, है ना? नहीं, मैं दुखी हूँ। मेरी टांगों का खून ठंडा हो चुका है। क्या आपकी टांगों का भी खून ठंडा होता है? कमेंट्स में ज़रूर बताना। इसमें हंसना नहीं था। और ये हम सेल्फी लेते हुए मैं इसके ब्लरी मिरर से। अच्छा नहीं है कैमरा। ये हम सैलों में पे करते हुए। ये क्या हो रहा है? मैं गई थी अपना ट्राइपॉड स्टैंड लाने। ऐसे नहीं बोलते। और ये हमारी कैब आ गई। क्या आपके दोस्त भी ऐसे गाने पर जाते हैं जिन्हें सुन के उल्टी आने लग जाती है? ऐसे ही गाना कुछ हमारे खट्टू भैया बजाते हैं। ग्रुप में एक लड़का जरूर ऐसा मिलेगा, लड़का जो ऐसे गाने। क्या आपने ये गाना सुना है गाइस? हमने तो नहीं सुना, सुन के कुछ कुछ हो रहा है। बाद में मिलते हैं आपको उल्टी करके। ऐसे मिलेगा ये। ये रहा मंदिर। इसके पीछे ना एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। रावण के हाथ में शिवलिंग था, तो उनको मना किया रहा था कि वो उसको उठा के सीधे लंका ले जा सकते थे, लेकिन वो यहाँ पे रेस्ट करने के लिए रुक गए थे, तो उन्होंने यहाँ पे जैसे ही शिवलिंग रखा वो वहीं पे स्थापित हो गया। अच्छा।
और अब हम ने भगवान जी के दर्शन कर लिए और मुझे बहुत सुकून मिल रहा है, बहुत ही अलग सा एनवायरनमेंट था अंदर, बहुत मज़ा आ रहा था। मुझे भी बहुत अच्छा लगा। यू नो मतलब मज़ा सा आ रहा है मतलब। ओह तो ये व्यू यहाँ से वाओ, बेटा प्यारा व्यू है। फिर एक नीचे उतरने का यहाँ से ये है रास्ते जाने का ना, ऊपर चढ़ने का। हेलो गाइस, और मैं आपको दिखा रहा हूँ टी गार्डन। हम जा रहे हैं धर्मशाला आईआईटी मंडी से, और ये बीच में रास्ते में है। और आप देख सकते हो कितना सुंदर व्यू है। वो इसको बोलते हैं चाय की बगिया। तो दिख ही नहीं रही चाय का है, चाय तो निकलती है पत्तियों से। पत्तियाँ ही निकलेंगी। मार्बल चाय। ओह ये मार्बल चाय की टी वाली। चाय पी लो गाइस, पी लो, हेलो फ्रेंड, चाय पी लो। यहाँ की चाय बहुत फेमस है। देखी ना आपने टी वाली, मार्बल टी, देखी ना प्यारी सी। अब हम मिलते हैं आपको चामुंडा देवी मंदिर पे, सो स्टे ट्यून्ड। और हम ये पहुँच गए चामुंडा देवी मंदिर। ये है एक शक्तिपीठ माता रानी का। जय माता दी, जोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी। जय माता दी, जय माता दी। जय माता दी। और ये चामुंडा देवी माता रानी के यहाँ बाहर है मार्केट, प्यारी सी। ओ अंदर कितनी बड़ी मार्केट है। यहाँ नहीं है ड्रीम कैचर्स, बाहर थे ड्रीम कैचर्स। और अब हम जा रहे हैं खाना खाने। 5 minutes later. तन्वी को फिर से जब बच्चा दिखा तो उसके अंदर का बच्चा जाग गया। Let
नहीं नहीं और ये हम पहुंच गए मैक्लोडगंज। टाडा! बादलों के बीच में। तो गाइस हम जा रहे हैं मोनेस्ट्री। अभी हम हैं बादलों के बीच। ये मोनेस्ट्री में हम अंदर जाते हुए। ओ ये कौन है? कितने का है ये? बिल्ले शर्ट में आता है। शर्ट में शर्ट आएगा छोटा हो गया भी मिलेगा इसमें। कैसी? ये डिस्टिंग्विश ये क्या है? और ये है एक छोटा सा बनी लाइक तन्वी। चलो गाइस
बॉयज का सेक्शन एक्सप्लोर करने। साइज मिल जाएगा आपको। साइज दो साइज मीडियम और एल। तन्वी तेरे लिए हाँ मैं वही देख रही थी। छोटी है साइज में, कोई बात नहीं। यहाँ तो सारी जैकेट्स ही हैं, शूज। गर्ल्स का आइटम का है। चाय भी नहीं है चाय। बाद में कबाड़ करता हूँ। वो देखो क्या है। गाइस हम मैक्लोडगंज में हैं और हम तंदूरी जायका में जो चाप है उसका एक्सपीरियंस कर रहे हैं। और ये मेरे साथ दो लिटिल पंडाज है। मैं इनसे पूछना चाहूँगा कि आप लोगों का कैसा एक्सपीरियंस रहा है चाप को लेके। आप बताना चाहोगे हमारे ऑडियंस को? नाम बताएं। तंदूरी जाएगा। तो मैं पूछना चाहूँगा इन दोनों से कि इनका कैसा एक्सपीरियंस रहा, और आप बताना चाहोगे हमारे ऑडियंस को क्या? ये आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा जो आपने इसका पोस्टमार्टम किया है। चाप देखो बहुत यम्मी है। कैसी लगी आपको? अच्छी है। मेरी तो भूख ही मर गई। चाप बहुत सॉफ्ट है, अच्छा लगा। मंडी में खा खा के थक गए। यम्मी है, अलग फ्लेवर। भाई ये झूठ बोल लिया सरासर। नहीं, चाप सच्ची में अच्छी है। सच्ची में अच्छी है। मुंह में जाके से मेल्ट हो इनकी जो पहली वीडियो है उसमें इन्होंने इसमें कमियां बताई थी, और अब इन्हें भूख लग गया तो देखो ये कैसे दबा दबा के पेल रहे खा रहे हैं। One eternity later. So welcome to our second day of trip. So we are excited to go to Bhagsu waterfall. We have left our hosteller and we are ready to go. So let's meet there. It's 1 kilometer away from here. Yeah. So just a walking distance. How much time will take? I think 15 minutes hardly. Oh yeah. In 15 minutes we'll reach there. So let's meet there. और ये हमारा वाटरफॉल पर जाते हुए रास्ता। ओह माय गॉड। ये तो टाइम लैप्स में बना सकती। ये है टाइम लैप्स में।
शाहरुख खान, सस्ती शाहरुख खान। हाँ क्या नहीं है गिरने के बाद अच्छा बचने का। यार ये कैसी चढ़ाई है? अरे भाई यार धूप बहुत लग रही है। माउंटेन्स में सनस्क्रीन इज मस्ट और कैप भी। कौन है शिवा कैफे? वो क्यों पॉपुलर है? खाना खाएंगे हम ना। तेरी बनाती हूँ। गाइस बिलाल रुक चुका है, फिलहाल वहीं क्यों खड़ा हो गया? वो थक चुका है गाइस। यू कैन सी हिम। हाँ वो बिलाल है। चलो गाइस हम चलते हैं। As you can see, हम अपनी डेस्टिनेशन पे डेस्टिनेशन में पहुंचने वाले हैं। Sorry for the fumble. Here we are. Finally. So we have another cafe, Cafe Sukoon. Cafe Sukoon. You can see it. So here we are. So we are just feeling the chilly wind near this waterfall, and
This waterfall is just majestic. I'll show you. Oh my god. कितना प्यारा वाटरफॉल है। वाटरफॉल के साइड में कैफेज भी है। Yeah. So from here, this waterfall is going down. Right there. वहाँ पे देख सकते हैं ना वो जो स्टोन है कैफे के पास, वहाँ चलते हैं। इसको बंद करो। हाँ। और भैया ने हमें बोला कि वाटरफॉल के अंदर बंद करो। सेल्फी ले लीजिए। हाँ, तो पानी के ऐसे स्प्रिंकल्स आ रहे हैं। अरे बहुत वाटरफॉल, बहुत आप ही बताओ। क्या बोलूं? यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा है। हमें पता है, कुछ नया बताओ। बहुत ठंडी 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 हवा आ रही है। ओके बाय। ऐसे घूम के आई थी तो अच्छा लगा था ऐसे करके। वाटर के स्प्रिंकल्स आ रहे हैं। स्प्रिंकल से ही नहा लेंगे हम। बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है और बहुत मजे आ रहे हैं। वाटर के स्प्रिंकल्स आ रहे हैं ठंडे। और हम भीग चुके हैं वाटरफॉल के बीच में है। क्या आप हमें देख सकते हो? अरे हम भीग चुके हैं। बहुत ठंडा पानी है, चिली चिली सा। पहाड़, वाटरफॉल और मैगी। चाय चाय किसको चाय पसंद है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। हेलो फ्रेंड्स, चाय पी लो। चीयर्स। टाइम लैप्स लगा लो। बहुत हो गया है। हमारे को फोटो भी खींच लिया। क्या करेगा? कल मेरी ना एप्पल चार्जर की बैटरी घूम गई, तो मेरी फ़ोन की बैटरी भी लो है। अब मैं फैमिली के फ़ोन से वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। सबको ऐसे दोस्त मिलने चाहिए। तो मेरी एप्पल वायर घूम गई थी ना, तो यहाँ पे जो भैया है ना, मेरे पास एप्पल वायर थी और पावर बैंक था। मैंने इससे चार्ज कर लिया। एक्चुअली चार्ज हो रहा है, अभी चार्ज होने पूरा। कितने अच्छे हो गया ना।
गाइस मेरा फ़ोन थोड़ा चार्ज हो गया, तो हम थोड़ी बहुत वीडियो तो ले ही सकते हैं इससे। बैटरी चेक करेंगे बाहर कहाँ गई है। अच्छा भैया हमें कोई यूनिक सी चीज़ दिखाने वाले हैं जो हमने कभी सोची नहीं होगी। तो भैया हम आपके पहले कस्टमर है क्या यहाँ पे? हम आपके पहले कस्टमर है क्या यहाँ पे? अभी तो मैंने आज ही तो खोला है। अच्छा तो मतलब कभी पहले अपने पत्थर के अंदर पानी देखा है? नहीं। कार्बन देखा है पत्थर के अंदर? कार्बन जो कार्बन होता है ना, कार्बन नाम तो सुना होगा, कार्बन बोलते हैं नहीं, जिससे डायमंड बनता है ना। कभी आपने पत्थर के अंदर पानी देखा है, कार्बन देखा है? कभी नहीं देखा होगा ना, सोचा भी नहीं होगा। मैं दिखाता हूँ, अपने शोरूम से लेके आना है तुम्हें। ये ना क्या दिखने में, क्या है नॉर्मल दिख रहा है ना आपको, है ना। ये देखो, इधर देखो, ये देखो कैसे घूम रहा है ये, देखा कहाँ घूम रहा है? ये देखो, ये देखो ब्लैक, हाँ है ना, पानी घूम रहा है। हाँ पानी और कार्बन है उसके अंदर, ब्लैक कार्बन। ओ दिया ये वाला इस पे फोकस। कोई देखा आपने ऐसा? नहीं दिख रहा वहाँ पे। दिखा ओ हाँ हाँ हिला कार्बन। ओ वाओ वो हजारों साल से उसके अंदर है और अभी भी है वो उसके अंदर। तो आप इससे क्या मतलब अपने पास ही रखोगे ना, लाइक सेल नहीं करोगे या सेलिंग ये बेसिस? सेलिंग के बेसिस में है सर। तो ये आप लाते कहाँ से, मतलब जैसे अंदर जाके डिगिंग करनी पड़ती है कुछ? मैं नहीं जाता हूँ, मैं तो माइंड से खरीदता हूँ ना, माइनिंग स्टोन है ना ये सब। ओके। ये तंजानिया का स्टोन है ये। अच्छा प्यारा है। हैप्पी स्टोन्स है ना। और वो जो पेंडेंट था ये मैथोराइट, उसी के साथ खींच ली। टूटा हुआ तारा। टूटा हुआ तारा नहीं है वो उल्का पिंड है मैडम। नहीं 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 नहीं, अच्छा यहाँ पे हकीकत में ऐसे बोलते हैं। जो मतलब ऐसे ही आता है ना, स्पार्क करके हमें लगता है कि नीचे गिरता है। ये हमारी ग्राउंडिंग एनर्जी है। खुला नहीं, बस आया ही वही में। ओके अभी आप ओपन कर रहे हो? हाँ ठीक है। सी बाय। हाँ बात कर रहे हैं। तो हम जा रहे हैं सेंट जॉन चर्च। ठीक है चलते हैं। गाइस वेदर बहुत ही सुंदर हो रहा है, इट्स लाइक बहुत ही मज़ेदार। You can see the view. It's so beautiful. It's so beautiful. मुझे बिल्ली याद है, बिल्ली।
देखिए हम ग्लाइडिंग करके आ गए बीच पे और यहाँ से हम अपनी वीडियोस लेंगे गोप्रो से जो उन्होंने प्रोवाइड करे थे हमें पैराग्लाइडिंग के टाइम। लैंडिंग हो रही है गाइस। बिल्लू है कहाँ? इससे देख सबसे बड़ा लग रहा मुझे ये बेचारा सीधा सीधा मेरी तरह पैर उठाए ला रहा अपने आसमान में, चक्कर में नहीं लगा, बिल्कुल नहीं टेंशन लेनी। पूरा बिल्लू यार कहाँ है? पूरा नहीं वो नहीं है बिल्लू यार। यार क्या है आप ऐसे मेरे को बिल्लू का है यार। कहाँ मिला? टॉगी कितने मजे से देख रहा है। आओ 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 मार फोटो मार। लैंडिंग हो गई। इसकी लैंडिंग का फोटो ये कौन है? बिलाल नहीं है यार एक गजब सी लैंडिंग का फोटो। हम जैसे तो आप धूप में आ रहे हो हमारी देखो जब हम ऊपर फ्लाइट लेने वाले थे तो प्रीति के घुटने छिल गए। हाँ गाइस पूरा पैर ही छिल गए यहाँ से नीचे तक। यहाँ भी देख रहे हो ना आप कितने चोटें आ गए हैं। फिर हमें बहुत मज़े आए पर मतलब प्रीति कैसे लगा? हाँ बहुत अच्छा लगा पर जब पैराग्लाइडिंग में उन्होंने एकदम से ऐसे ट्विस्ट लिया ना तो मुझे ऐसे पेट में कुछ कुछ हुआ। मेरे भी ऐसे पूरी तितलियाँ बाहर आ गई और इससे थोड़ी सी मोशन सिकनेस भी हुई। मुझे लगा अब क्या होने वाला है। पर जब वो लैंड करे थे तो बीच में से रोड भी आ रहा था तो मुझे लगा भैया कभी यहीं लैंड ना करवा दे। वहाँ पे बाइक भी आई थी और बाइक ऐसे मतलब नीचे से जा रही रोड से और वो ऐसे फिर वीडियो बना रही थी मेरा। फिर बीच में तो भैया ने बोला, मैंने जब उन्हें बोला मतलब क्लाउड्स वगैरह आ रहे थे तो मैं भैया को बोलती कि भैया आपको दिखता कैसे रास्ता? तो फिर वो कहते कि हमें पता रहता है बट अगर नहीं दिखा क्लाउड्स की वजह से धुंधला हो गया तो हम आपको ट्री लैंडिंग करवा देंगे। क्या बोल रहे हो भैया? और ये वीर की मार्केट नहीं एक्चुअली यहाँ पे बहुत सारे कैफेज हैं और यहाँ के क्यूट डॉग। हम जा रहे हैं हिमालय। ओके चलो फॉलो करते हैं तन्वी को। आज की हमारी गाइड मिस तन्वी। Very beautiful. प्यार से क्या आप यहाँ से पूरा व्यू देख सकते हो सनसेट एंड सो हियर पैराग्लाइडर्स यू कैन सी सो इट इज द व्यू फ्रॉम दिस प्लेस। रोड पे यहाँ पे सो यहाँ पे एक छोटी सी बाज़ार है जहाँ पे छोटे छोटे कैफ़ेज़ है
और मैं आपको दिखाती हूँ। So it's so beautiful. So we are there. Our driver is waiting for us. और यहाँ से थोड़ा रोड आगे जाके हमने पैराग्लाइडिंग करा था। ओके बाय।